तो दोस्तों आज मैं आपको एक फैक्ट बताऊंगा जो बहुत ही अट्रैक्टिव फैक्ट है। ये वीडियो को अंत तक जरूर देखें जो रिलेशनशिप रिलेटेड है। तो इससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि ऐसा कंटेंट आपको मिलता रहे। चलिए हम फैक्ट की ओर चलते हैं। अगर आप किसी को पसंद करने लगो तो उसकी आपको हर बातें क्यूट लगने लगती है, यहाँ तक कि उसकी छींक भी। तो इसलिए कहते हैं दोस्तों, सच में प्यार अंधा होता है। अगर आपको ये बात सच और सही लगे तो कमेंट में यस करना ना भूलें। थैंक यू।